Good noon, my dear students. Now in this series of this third paper series, we will proceed to the another order of the insect, that is the Hymenoptera. Hymenoptera, and it is the hymen. It is a Greek word. And from that Greek word, the hymen means the membrane. Hymen means the membrane, and hymen is a membrane, and the optera means, ptera means wings. That means these are the membranous wings. These members of this hymenoptera group retains the membranous wings. They retains the membranous wings. As well as student, my dear students, this order has a great ecological importance also. This insect has a great ecological importance also, because they pollinate our crops. As well as if you talk about the other things also, these shows a behavior adaptations. They shows also a behavior adaptation, such as the communications and dance communications and other things. As well as their life cycle is complete life cycle. They are coming under the endopterygotes, and they also play an important role in biological importance. Now we will proceed to the one by one points in a point wise manner. Here you will see here, this is the most important points. Now under to this order of insects, the ants, bees, brachiopods, chalcoids, echinoids, sawflies, and wasps. Basically, the honeybees, wasps, and ants are coming under to this group. बहुत सारी चींटियों ने आपको काटा होगा. So now you are learning today. You are learning about to these ants. In ants के बारे में आप पढ़ेंगे. This is a large order of this class insect. It contains approximately 1,15,000 known species, and these insects are beneficial for the human beings. These are very beneficial insects, because why they are beneficial insects? Because they help us in the pollination process. They help in pollination process, as well as they provide some other substances also. So now we will talk about the one by one in a point wise manner, and we will come to the second point. Most of them are parasites or predators, because these are the parasitoids. These parasitoids are just like as a parasitoids. Wasp is an example of parasite, that is parasitoid. And some are the predators. They are also predators on the other insect, because their prey is aphid, and other small insects are also captured by them. So therefore, they are the predators, and by that process, they play an important role in the biological control of those notorious and introduced pest of crops. Needs no emphasis. Their prey is the pest. The pest, such as the aphid. Aphid is also a pest, yeah, in the members of the cruciferae members. So now, student, the important point, third point is here. The bees are well known for their role in pollination. This is very important point. Bees are very well known for their role in pollination of plants, and in addition to their honey, bees had yield honey and wax. Pollination, they provides, they helps in the plants. In the process of fertilization, that is the pollination, and by that process, what will be happening? The crop enhanced its genetic adaptability, as well as genetic polymorphisms. So genetic polymorphisms को adapt करेंगे और वो change होगा. इसी के साथ, in addition to this one, इसके साथ साथ ये honeybees will provide us honey and wax. ये हमें honey और wax को भी provide करते हैं. Then we will come to the next point. The hymenoptera insects are highly specialized in structure. They are highly specialized structure.
सरप्राइज ओनली बाय द डिप्टीरा। डिप्टीरा के मेंबर्स, जो मक्खी के मेंबर्स आएंगे आपके, और आपके जो मॉस्किटोज के मेंबर्स आएंगे, दे आर कमिंग अंडर द डिप्टीरा। तो दे सरपास्ड ओनली बाय द डिप्टीरा, मतलब दे आर हाईली स्पेशलाइज, बहुत ही स्पेशलाइजेशन है इनमें। एंड दे ऑल्सो शोज ए ग्रेट डाइवर्सिटी इन टर्म्स ऑफ देयर हैबिटेट एंड बिहेवियर ऑल्सो। तो द नेक्स्ट पॉइंट इज हियर इज दीज इंसेक्ट, दीज हाइमिनोप्टर एंड इंसेक्ट शोज ए ग्रेट डाइवर्सिटी इन टर्म्स ऑफ देयर हैबिटेट हैबिट्स एंड बिहेवियर ऑल्सो, राइट। द इंडिविजुअल्स लिव टुगेदर इन सोसाइटीज, दे शोज द सोशल ऑर्गेनाइजेशन, दे शो द सोशल ऑर्गेनाइजेशन। At first, before you learn about the Isoptera, members of Isoptera, they also shows the social organization. And here, these individuals means these hymenopter and insect, that the bees, wasps, and ants, they also shows a social organization in terms of their division of labor. That is very important points. कौन क्या काम करेगा, कौन क्या काम करेगा, मतलब they organize. In a well coordinated manner, that's the important points, because they showing to the coordinated manner, because the coordination among the individuals is the most appropriate thing. Either jo hai cooperation nahi hoga, coordination nahi hoga, to what will be happening, the overlapping in case of the watch work mo overlapping ho sakti hai. So therefore these insects show a well planned behavior, that is the social behavior, and eusocial, they also shows the eusociality, that I will tell you. Then we will come to the this parts, that these insects, if you talk about the now these insects also shows the through these insects remarkably highly evolved in parasitisms also, they evolved highly evolved in parasitisms also. Those belonging to the these are the suborders of some phyta or phytophagus. There's the belongs of these are the phytophagus, means they feed on the different types of the plants, excepting the oruses, which is a parasitic in the larval stage. Now this is a member of this some phyta, that is the oruses, and it is a parasite in its larval stage. It is parasitic, it because these insect also shows the parasitism. That is an important point. Among the we will come to the next, among the Apocrypta, the Siphonopoidae is a family, whole of the Leucanoidae and Protoporidae are most of the Calcicoidae are parasitic. These members of these families, especially members of these families, are parasitic in nature. Then we will come, this is an important point, the phenomena of polyembryony. Polyembryony means poly means many, embryony means there are a large number of the embryos are produced. That is the polyembryony condition. Polyembryony is evident in the in these families, that is the Chalcisoidae and Protoporidae. So this is also important point, you will write that. Polyembryony is also reported in some families of hymenopteran insect. Example is this one. Varied effects are produced by hymenopteran parasites on their host. And these animals affects to their host also, because that means the hymenopteran parasites, the parasites of hymenopteran insects affects their host. So now we will come to the bivoltine chalcid parasite. This is a coccid. Coccid comes under diptera, coleoptera. This is coleopteran insect. Beetles, jisme beetles hoti hain. This is a coccid. Now here is the bivoltine chalcid parasites or coccids. In their first generation are parasite. In their first generation they are parasite. The young form of coccid which get killed. The young forms are killed. These bivoltine chalcid parasites, they are the parasites of coccid. The chalcid are the parasite of coccid. Coccid are the members of order Coleoptera. Coleoptera ke members hain, beetles hain jisme. So ye chalcid, this is a name of the insect, and this hymenopteran insect, and that act or parasite. In their first generation parasites, the young forms are coccids and which are killed. Kill kar dete hain usko, matlab. The parasite of second generation ki
अटैक दी ओल्डर फॉर्म्स, यंग जनरेशन वाली तो वो जो पहली जनरेशन की होगी, फर्स्ट जनरेशन की, पैरासाइट्स द यंग फॉर्म ऑफ ऑक्सिड, यंग फॉर्म ऑफ ऑक्सिड्स को दे किल, एंड द पैरासाइट ऑफ सेकेंड जनरेशन के पैरासाइट अटैक द ओल्डर फॉर्म्स, ये ओल्डर फॉर्म्स को अटैक करेंगे ऑफ इट्स होस्ट, एंड द अडल्ट फीमेल्स ऑफ द कॉक्सिड ले सम ऑफ ऑल एग्स, जो अडल्ट फीमेल होती है कॉक्सिड की वो सारे एग्स को अपना ले कर देती है, दैट ले ऑल ऑफ इट्स एग्स बिफोर बीइंग ओवरकम बाय द पैरासाइट, पैरासाइट से ओवरकम होने से पहले ही इस कॉक्सिड्स की फीमेल क्या करती है, सारे सारे एग को ले कर देती है, ताकि उसको पता है कि उसके बाद उसके डेथ भी जरूरी है, बिकॉज जब वो जो पैरासाइट है, हाइमन्यूट्रिएंट पैरासाइट है, वो उसको किल कर देगा, ठीक है, तो वो क्या कर देती है, उससे पहले ही सारे अपने एग्स को ले कर देती है। इन आंट वॉल फॉर्मेशन, आंट के केस में चींटियों की मॉल फॉर्मेशन और अबॉर्शन ऑफ सर्टेन पार्ट, चींटियों के केस में मॉल फॉर्मेशन या अबॉर्शन ऑफ सर्टेन पार्ट अकर ड्यू टू द इक्टो पैरासाइट ओरिसोमा एंड सच इंडिविजुअल डू नॉट बिकम अडल्ट। चींटियों के केस में क्या होता है, एबॉर्शन ऑफ सर्टेन पार्ट्स अकर्स इक्टो पैरासाइट्स के कारण। इक्टो पैरासाइट्स का मतलब, जैसे मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ आपको, पेडिकुलस, पेडिकुलस जो है एनीप्लूरा का मेंबर है, तो पेडिकुलस इज इक्टो पैरासाइट एंड मॉस्किटो इज इक्टो पैरासाइट, ऐसे इक्टो पैरासाइट्स के कारण नाउ व्हाट विल बी हैपनिंग, द एंट्स अबॉर्ट देयर सर्टेन बॉडी पार्ट्स, इनके कई बॉडी पार्ट्स में या तो माल फॉर्मेशन हो जाती है या वो डेवलप नहीं हो पाते हैं। व्हाई व्हाई दे आर नॉट डेवलप, तो योर आंसर इज इक्टोपैरासाइट्स। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज पार्थेनोजेनेसिस इज एविडेंट इन अ नंबर ऑफ केसेस स्पेशली इन हनी बीज, हनी बीज के केस बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पार्थेनोजेनेसिस इज एविडेंट इन अ नंबर ऑफ केसेस स्पेशली इन हनी बीज। हनी बीज के केस में अलग अलग टर्म्स हैं, जैसे अर्हिनोटैकी एक टर्म्स है जिसका मतलब है द मेल इंडिविजुअल इज प्रोड्यूस्ड बाय द अनफर्टिलाइज्ड एग्स, ठीक है, मेल इंडिविजुअल्स केवल जो है वो द मेल इज प्रोड्यूस बाय अनफर्टिलाइज्ड एग्स, अनफर्टिलाइज्ड एग्स से प्रोड्यूस हो जाता है और दैट इज हैप्लॉइड इन नेचर। कुछ ऑर्डर्स ऐसे हैं इसके सब ऑर्डर्स जिसमें क्या है कि द डिप्लॉइड एग इज डायरेक्टली फॉर्म्स द फीमेल्स, किसी किसी में क्या है वो डायरेक्ट डायरेक्ट फीमेल्स एंड वर्कर्स को प्रोड्यूस कर देते हैं विदाउट अंडरगोइंग टू द मेयोसिस प्रोसेस, तो दैट इज ऑल्सो ए अनफर्टिलाइज कंडीशन। तो सच टाइप ऑफ पार्थिनोजेनेसिस, सच टाइप ऑफ पार्थिनोजेनेसिस इज एग्जिस्ट इन ए नंबर ऑफ केसेस ऑफ स्पेशली हनी बीज। यू हैव टू रिमेंबर दैट द मेल्स आर प्रोड्यूस फ्रॉम द अनफर्टिलाइज एग्स एंड दे आर जस्ट लाइक ए पार्थिनोजेनेसिस एंड दीज आर हैप्लॉइड इन नेचर। जो भी मेल्स होंगे इनके हनी बीज के वो हैप्लॉइड नेचर के होंगे और जो वर्कर बीज होंगी और क्वींस होंगे दे आर डिप्लॉयड इन नेचर। इन आंट्स द अनफर्टिलाइज्ड एग्स गिव राइज टू ए नंबर मेल वर्कर्स, आंट्स के केस में दिस इज इन केस ऑफ द आंट्स, चींटियों के केस में दीज अनफर्टिलाइज्ड एग्स प्रोड्यूस द मेल्स वर्कर आंट्स और बोथ सेक्सेस डेवलप फ्रॉम द अनफर्टिलाइज्ड एग्स लेड बाय द वर्कर आंट्स। समटाइम्स व्हाट विल बी हैपनिंग, दीज वर्कर आंट्स लेज द एग्स, दीज आर अनफर्टिलाइज्ड and they develop both the sexes either male and female, so that means it indicates that the parthenogenesis is the common process, parthenogenesis is the common process, is it is in honeybee's case it is an evidenced form. This is an important characteristic feature. The individuals of both sexes may be produced parthenogenetically as in case of the family Sipnipaidae, जो इनकी एक फैमिली है, वट इज दैट, दैट इज अ Sipnipaidae, इन Sipnipaidae फैमिली बोथ इंडिविजुअल्स आर प्रोड्यूस पार्थेनोजेनेटिकली, मेल एंड फीमेल इंडिविजुअल्स, एंड वेर इन दिस फिनोमिना इज अल्टरनेट विद द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इन सम केसेज ऑनली फीमेल्स आर प्रोड्यूस पार्थेनोजेनेटिकली, मैंने कहा ना डिफरेंट द पार्थेनोजेनेसिस इज सो इज अ डाइवर्सिटी ऑल्सो इन इन दिस in this insect order. So in some cases only females are produced parthenogenetically throughout their development and may be either absent or rare. Matlab females is produced directly parthenogenetically, males either present or absent. Absent or rare. In case of the
Tanythidaeinae, certain species produce only males. In this is a specific family, that is the Tanythidaeinae. The certain species of this family produce males parthenogenetically, whereas the others may give rise only females, or both sexes may be produced. The development of secondary sexual characteristic in case of the Homoptera insect. Homoptera means your example is Cymex, Khatmal jo hote. That are the examples of Homoptera. So the development of secondary sexual characters is inhibited by the dryneate parasites in Homoptera. Homoptera ke case mein jo dryneate parasites reduce the secondary sexual characteristics of those insects. So now we will come to the morphological parts. Now we will talk about the morphological parts of these amphibians. Your students, you are very well known about that. The head is variable in forms, often extremely movable. Mostly their head are hypognathous. You will see in case of the structure of the honeybee, the head is hypognathous. Mouth parts are downwards. Mandibulate mouth parts. But this head also shows a hypervariability. And it is free from the thorax. Head is free from thorax, no fusion. The clypeus and labrum, these are the part of your mouth parts, are distinct from, and the epipharynx. Epipharynx is well developed, which is higher forms, is trilobed. The median lobe being pointed, the median lobe being pointed or projected. And then the compound eyes are large and in males are holoptic. The compound eyes are large in the males are holoptic. Holoptic means what? The median eyes. Eye is in the middle portion and it is a median in position. And the compound eyes are large and males are holoptic. The eyes are atrophied in some certain species. The eyes are atrophied in certain species. Of ants of the genera, that are the genera, the Dorylus and Ichthyon. In these genera, that is the Dorylus and Ichthyon, eyes are atrophied. Atrophied means here the eyes are not well developed. Eyes are reduced. They may be found reduced to a single facet because here is the median facet. In case of the compound eyes, there are many facets present. But in these animals, what will be happening in these animals? In case of these animals, it is the Dorylus and Ichthyon, the eyes are atrophied. Only the single facet is present. And on either side, in few other species of Ichthyon. In most cases, the ocelli are three number. Ocelli are the simple eyes. And ocelli are lacking in workers of many ants of the Bombycinae. This is a family. And in the members of this Bombycinae family, the worker ants, no ocelli. Ocelli are not present. The antennae are the sensory structures. The antennae exhibit variation in form. These antennae shows variations in form, number, as well as they show variability in terms of segments and location also. So that means the antennae of these animals also shows variation in terms of number, segments, and location. I think that you understand it to these things. Then we will come to the next parts.
Then we will come to the next part. They are longer in males. The males, they are longer in males. These worker bees, and pronounced sexual dimorphism is quite evident in case of the members of Proctoporidae and Chalcidoidae, and in males they are either filiforms. This is the story of these antennae. Either filiforms, claviate, pectinate, ek taraf yaad aa raha hoga, branched or verticillate. Next, the mouth parts show variation in the form of mandibulate mouth parts are present. Mandibulate, mandibles, and structures of the tongue, which are of some importance in classification. Then we will come to the Sempyta. The Sempyta possesses a generalized orthopterous type of biting mouth parts. Orthopterous type of biting mouth parts, whereas the bees have highly modified sucking type of mouth. This is the mouth, this in Sempyta case, these are the orthopter biting mouth parts, biting type of mouth parts, orthopterous biting type of mouth parts. But in honeybees, the mouth parts are sucking type. So this is a variation. This shows a variability in terms of the mouth parts of the in these insects also. The maxilla, because the maxilla and mandibles are the lower jaw and upper jaw, maxilla is often single lobed, and the glossia forms the broadened ligule. Ligule-like structure is also present. Ligula is also present in their maxillary, in the maxilla, and the paraglossia being either wanting or vestigial. Paraglossia is just like a leaf-like structure. This paraglossia being either wanting or vestigial in case of this one. The in higher members, the glossa becomes progressively lengthened, and accordance with the feeding and collection of the nectar results in the formation of proboscis. In higher members, this glossa-like structure become progressively lengthened. It increased to its length, this glossa-like structure. Why it increase? That depends upon their feeding habits. That depends upon their collection of nectar, because nectar is present in your flowers. Result in the formation of, as a resultant, in a formation of proboscis-like structure. Usually proboscis-like structure. In apis, the glossa forms the sucking organ. This is very important. In apis, apis is a name of honeybee. The apis glossa forms a sucking organ with a small flabulum at its apex. So now this glossa forms a sucking organ in apis. This you should remember it. The wings are highly specialized. Wings are highly specialized. And membranous wings. Membrane ke wings in present hai. The venation is variable. Variable jo wings veins present in the wings. They are variable. And two basic terminologies. Two basic terminologies used hai isme. An old system and a Comstock system modified by Rose are in use. And the another is among apocryta, reduction and fusion of veins are noticed. Dekhe is members ke case mein. The veins are, venation is present. Venation means arrangement of the veins. जैसे plants के case में होती है, ऐसे यहाँ भी होता है. लेकिन आपका जो ये member है, ये जो member है आपका, apocryta जो member है, एक इसका suborder है apocryta. Apocryta के case में क्या होता है कि जो veins होती हैं, ये reduced होती हैं. और फ्यूजन इन वेन्स का फ्यूजन और रिडक्शन इज रिपोर्टेड और इन वी विल कम टू द नेक्स्ट पॉइंट इन चेल्सिडोइडी एंड सर्टेन एवेनाइडी द हाइंड विंग इज डिवॉइड ऑफ वेन्स ध्यान दीजिएगा हाइंड विंग्स फोर विंग्स एंड हाइंड विंग्स दो ये फैमिली हैं आपके ठीक है चेल्सिडोइडी और एवेनाइडी इसमें क्या होगा द हाइंड विंग्स आर डिवॉइड ऑफ वेन्स जो हाइंड विंग्स हैं इनमें वेन्स नहीं प्रेजेंट्स होंगे And causes a single compound vein. Only a single compound vein is present in these members. These are questions. These as such type of the questions are competitive questions. Because when entomology se related koi exam hota hai, so these are the questions, competitive examination questions. Like kiske case mein hind wings mein kya hai? Aapka question ban jayega. Hind wings mein devoid of veins hai. Do ye family ka option de diya. So you should remember such type of questions also. जैसे ये question है आपका reduction fusion of veins are noticed. कौन सा order है apocryta?
एंथ्रोपोलॉजी से रिलेटेड, जैसे एंथ्रोपोलॉजी से रिलेटेड का मतलब होता है आपका जो इंस्पेक्टर होते हैं, मलेरिया इंस्पेक्टर है, ये एग्जाम्स जैसे इस तरीके से होते हैं। बोथ पेयर्स ऑफ विंग्स में भी विनलेस, एआरएस का एग्जाम है ऐसे ही, एग्रीकल्चर रिक्रूटमेंट साइंटिस्ट बोर्ड। बोथ पेयर्स ऑफ विंग्स में भी विनलेस, दोनों पेयर विंग्स के विनलेस होंगे, इसके केस में प्लेटिक एस्टाइडी के केस में, प्लेटिक एस्टाइडी फैमिली के केस में दोनों पेयर हाइंड विंग भी फोर विंग्स भी दे आर विनलेस, नो वेन विंग्स आर नॉट प्रेजेंट। तो लेग्स, अब देन वी विल कम टू द पार्ट ऑफ लेग्स। मैंने काफ़ी इसको समराइज किया है, आई समराइज इज द लेग्स ऑफ द फॉक्सा ट्रोकोंटर फीमर एंड टीबिया, यू नो वेरी वेल। लेग्स के केस में जो होते हैं फॉक्सा ट्रोकोंटर फीमर एंड टीबिया, एंड जनरली फाइव सेगमेंटेड टार्सस टर्मिनेटिंग इन एन एरोलियम, एरोलियम एंड टू क्लॉज, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसी एरोलियम एंड क्लॉज के पास यू विल फाइंड आउट ए पोलन बास्केट। तो जो टॉर्सस है, द टॉर्सस फॉक्सा ट्रोकोंटर फीमर टीबिया, याद आ रहे होंगे आपको। तो द टॉर्सस इज फाइव सेगमेंटेड, टॉर्सस में फाइव सेगमेंटेड होंगे। इन टर्मिनेशन टू द टॉर्सस, टॉर्सस के टर्मिनेशन के केस में, इन केस इन द टर्मिनेशन ऑफ द टॉर्सस यू विल फाइंड आउट ए एरोलियम, दिस इज इंपॉर्टेंट, एंड टू क्लॉज। दिस एरोलियम पिकअप द पोलन ग्रेन्स इन ऑल पैरासाइटिक फॉर्म्स। पैरासिटिक फॉर्म में लो वास्प, एक बड़ी सी मधुमक्खी दिखती होगी आपको, वास्प जो है वो होती है पैरासिटॉइड। दैट पैरासिटिक फॉर्म्स एक्सेप्टिंग दी, दिस इज फैमिली इज पेलिसाइनिडी, देर आर टू सेगमेंट इन द ट्रोकेंटर। ट्रोकेंटर में दो सेगमेंट्स होते हैं सारे पैरासिटॉइड्स में, सारे पैरासिटॉइड में जो वास्प होता है बड़ी सी मधुमक्खी, उसके केस में ओनली यू विल फाइंड आउट द टू सेगमेंट इन द ट्रोकेंटर, एंड द सेकेंड सेगमेंट दैट इज कॉल्ड ट्रोकोकेंटेलस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी तक, बिलोंग्स टू द फीमर, ठीक है। ट्रोकोंटर के केस में दो सेगमेंट्स होंगे केवल इस फैमिली को छोड़ के, पेलिसाइनिडी के केस में जितने भी पैरासिटिक फॉर्म्स हैं उसमें से जो सेकेंड सेगमेंट है उसको कहते हैं ट्रोकोंटेलस। ट्रोकोंटेलस पैरासिटिक फॉर्म्स में पाया जाएगा, ट्रोकोंटेलस इज प्रेजेंट इन पैरासिटिक फॉर्म्स ऑफ हाइमनोटेरिन्स एंड दैट बिलोंग टू फीमर, किलोंग की तरह फीमर, फीमर की तरह ये बिलोंग करता है ट्रोकोंटेलस। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट इसलिए बनता है आपका, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। ट्रोकोंटेलस किस में पाया जाता है, तो आपका आंसर होगा ट्रोकोंटेलस इज प्रेजेंट इन दी पैरासिटिक फॉर्म्स ऑफ हाइमनोप्टेरा। दूसरा क्वेश्चन क्या बना है यहाँ पर, दूसरा क्वेश्चन ऐसे ही बन गया यहाँ पर कि ट्रोकोंटेलस इज प्रेजेंट इन दी पैरासिटिक फॉर्म्स ऑफ हाइमनोप्टेरा इंसेक्ट एक्सेप्ट, तो एक्सेप्ट दी मेंबर्स ऑफ, चार फैमिली के नाम दे दिए, पहली साइन ए डी आंसर, ठीक है, आई थिंक यू अंडरस्टैंड। इन एपोक्राइटा, इन लाइक नाइफ लाइक स्पुर, एक नाइफ लाइक छोटा सा स्पुर निकला रहता है, दैट इज कॉल्ड कैलकर प्रेजेंट, कैलकर प्रेजेंट एट द एपेक्स ऑफ फोर टीबिया, टीबिया के फोर पार्ट पे, हिट्स अगेंस्ट ए सेमी सर्कुलर कैविटी ऑफ द बेसी टार्सस प्रोवाइडेड विद ए कॉम्ब लाइक फाइन टीथ, जैसे कंगी होती है ऐसे कॉम्ब लाइक फाइन टीथ आर प्रेजेंट एट द फोर टिब ऑफ टीबिया, टिब ऑफ टीबिया, टीबिया इज ए पार्ट ऑफ लेग, राइट, अगेंस्ट ए सेमी सर्कुलर कैविटी, सेमी सर्कुलर कैविटी के उसमें फिट्स ऑफ द बेसी टारस प्रोवाइडेड विद ए कॉम्ब लाइक एंटीनी, ठीक है, एंड द एंटीनी इज ट्रिम्ड बाय पासिंग थ्रू द कैविटी। अब ये कॉम्ब का काम क्या है यहाँ पर, कॉम्ब का काम है जैसे ब्रश होता है झाड़ू, ब्रश झाड़ू होता है, तो पोलन ग्रेन्स पे फूल्स के पास जाके ये उस तरह से उसको जो है जैसे बाल बनाते हैं हम कॉम्ब से, ऐसे वो पोलन ग्रेन्स को एक तरह से क्या कर लेते हैं, समेट लेते हैं। इन स्पीज फाइडियाई द सॉलिटरी वास्प, सॉलिटरी मतलब सिंगल वास्प, लेग्स आर एडेप्टेड फॉर डिगिंग, एक फैमिली है ये आपकी स्पी फाइडियाई, इसमें जो वास्प होता है इसके लेग्स डिगिंग करते हैं, मतलब ये खोदने का काम करता है। कुछ मधुमक्खियाँ आपको क्या कहते हैं जमीन के अंदर भी मिलती हैं, कहते हैं कि जमीन के अंदर मधुमक्खियाँ होती हैं, तो दे डिगिंग, दे डिग आउट दी लैंड, लैंड को डिग आउट करते हैं, लेग्स हाइंड लेग्स आर एडेप्टेड फॉर दैट। इन दी हायर फॉर्म्स ऑफ बीज, बीज की जो हायर फॉर्म्स हैं, एपोपाइडी फैमिली है ये, द फर्स्ट टार्सल सेगमेंट ऑफ हाइंड लेग, जो पहला टार्सल सेगमेंट है हाइंड लेग का, एंड इट्स फ्लैट एंड इनर स्पेक्ट हैज सेवरल रोज ऑफ शॉर्ट स्टिफ स्पाइंस, छोटे छोटे स्पाइंस मिलते हैं विच आर यूजफुल इन ब्रशिंग एंड गैदरिंग द पोलन फ्रॉम द बॉडी। अब क्या है, ये पोलन ग्रेन्स तो लेके आएंगे, अब इनकी बॉडी में भी पोलन ग्रेन्स लग जाएंगे, तो ये
क्या करते हैं, देर आर सम शॉर्ट स्टिफ स्पाइन लाइक आर प्रेजेंट, तो ये इनसे क्या करेंगे, अपनी बॉडी में जो भी पॉलन ग्रेन्स होंगे उनको ब्रशिंग एंड गैदरिंग करके अपने जो जो भी इनका नेस्ट होगा वहाँ नेस्ट पर ये पहुँचाएंगे। तो दिस इज ऑल्सो ए अडेप्टिव स्ट्रक्चर, दिस इज ऑल्सो ए अडेप्टिव स्ट्रक्चर फॉर दीज एनिमल्स। फर्दर नाउ यू विल कम टू दी द इनलार्ज टीबिया ऑफ हैंड लेग्स, हैंड लेग्स की जो इनलार्ज टीबिया होती है बिकॉज इट फाइव सेगमेंटेड मे हैव आइदर ए लार्ज पॉलन ब्रश, क्या होता है उसके बाद एक पॉलन ब्रश होता है और या स्कोपा या पॉलन ब्रश या स्कोपा या इसको बोलते हैं पॉलन बास्केट या कॉर्बी क्यूला। तो आपका ये आंसर होना चाहिए कि आपने पिछले टर्म्स पे एक दिन देखा होगा, यहाँ पर ये जो पार्ट है आपका, यहाँ पर जो पार्ट है ये टार्सस के लास्ट पार्ट में यू विल फाइंड आउट ए पॉलन बास्केट, यू विल फाइंड आउट ए पॉलन बास्केट देयर ऑल्सो, यू विल फाइंड आउट ए पॉलन बास्केट देयर ऑल्सो। तो वहाँ पर आपको क्या मिलेगी, एक पॉलन बास्केट मिलेगी। इस पॉलन बास्केट के क्या क्या नाम है, इस पॉलन बास्केट के नाम है आपका पॉलन ब्रश या स्कोपा या आपका पॉलन बास्केट या कॉर्बिक्यूला, किसी भी नाम से आपसे पूछा जा सकता है। द कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ हाइमनिप्टेरा, हाइमनिप्टेरेंट्स के कैरेक्टरिस्टिक फीचर इज द फ्यूजन ऑफ फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट, इसका जो पहला कैरेक्टरिस्टिक फीचर है द फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट इज फ्यूज्ड विद द मेटाथोरेक्स रीजन, जो थोरेक्स तीन भाग में है, प्रोथोरेक्स मेजोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स। तो नाउ द फर्स्ट सेगमेंट ऑफ एब्डोमेन इज फ्यूज्ड विद द मेटाथोरेक्स, मेटाथोरेक्स यहाँ, एंड इस दिस सेगमेंट इन्होंने प्रोपोडियम, प्रोपोडियम, तो प्रोपोडियम क्या है, प्रोपोडियम इज ए फर्स्ट फ्यूजन ऑफ फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट विद द मेटाथोरेक्स रीजन, मेटाथोरेक्स रीजन से एब्डोमिनन का पहले सेगमेंट का फ्यूजन आपका क्या है भाई, प्रोपोडियम है। तो दीज यू रिमेंबर टू दीज टेक्निकल टर्म्स, देन यू विल कम टू द नेक्स्ट पार्ट हियर। अब आप बात क्या कर रहे हैं, हम पोलन गेन्स की बात कर रहे थे आपसे, तो ये यहाँ के आसपास मिलता है जो है एरोलियम, एरोलियम इज प्रेजेंट हियर एंड नियर एरोलियम इज पोलन बास्केट इज ऑल्सो प्रेजेंट, यू विल सी हियर मेनी स्केली लाइक स्ट्रक्चर्स आर प्रेजेंट हियर, तो इन विच द कॉम्ब, कॉम्ब इज प्रेजेंट इन नियर नियर दिस रीजन। नाउ द प्रोपोलियम, प्रोपोलियम क्या है, एंड प्रोपोडियम क्या है, प्रोपोडियम इज ए फ्यूजन ऑफ फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट विद द मेटाथोरिक्स रीजन, मेटाथोरिक्स रीजन के साथ पहला एब्डोमिन के सेगमेंट का फ्यूजन क्या है, प्रोपोडियम है। इन सम्फाइटा अपीयर्स टू बी पार्ट ए एब्डोमिनल सेगमेंट, सम्फाइटा के केस में ये जो प्रोपोडियम है आपका ये पहला एब्डोमिनल सेगमेंट, इट अकर्स एट ए फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट, ए पार्ट एब्डोमिनल सेगमेंट अपीयर होता है, बट इट इज स्पेशलाइज इन एपोक्राइटा, एपोक्राइटा के केस में ये स्पेशलाइज है विच इट गेट इनकॉर्पोरेट इन द मेटाथोरिक्स सेगमेंट, जो आपका एपोक्राइटा के रीज में इट इनकॉर्पोरेट हो जाता है मेटाथोरिक्स सेगमेंट्स में, एंड द फर्स्ट पेयर ऑफ एब्डोमिनल सेगमेंट एंड द फर्स्ट पेयर ऑफ एब्डोमिनल स्पायरिकल्स, स्पायरिकल्स आर स्मॉल पोर लाइक स्ट्रक्चर, दे आर हेल्पफुल इन द रेस्पिरेटरी प्रोसेस, तो फर्स्ट पेयर ऑफ एब्डोमिनल स्पायर कैन बी ईजिली मेड आउट ऑन दिस। इस एपोक्राइटा के केस में इस प्रोपोडियम इज फ्यूज्ड विद द मेटाथोरिक सेगमेंट एंड देन स्मॉल पोर लाइक स्ट्रक्चर्स आर कमिंग आउट दैट आर द एब्डोमिनल स्पायरिकल्स एंड व्हिच दीज स्पायरिकल्स आर कमिंग आउट देयर एंड दे हेल्प्स इन द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन। द रीजन बिहाइंड द प्रोपोडियम, प्रोपोडियम फिर क्या है, प्रोपोडियम इज ए फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट विद द मेटाथोरिक्स रीजन, इज गैस्टर हैविंग द मैक्सिमम 9 विजिबल सेगमेंट, इस केस में आपको 10-3 डाइनी के फ्रेम में यू विल फाइंड आउट दी 9 सेगमेंट इन द एब्डोमिनल रीजन, एब्डोमिनल रीजन में आपको प्रोपोडियम के बाद इसके इस फैमिली के में 9 सेगमेंट, यू विल फाइंड आउट मैक्सिमम 9 सेगमेंट, ओनली 6 विजिबल सेगमेंट, जिसमें से केवल 6 विजिबल सेगमेंट्स यू विल फाइंड आउट इन फीमेल इस फैमिली में और 7 और 8 इन मेल इन हायर ग्रुप्स इसी फैमिली के। पाइजोस्टाइल, नेक्स्ट इज पाइजोस्टाइल इज द लास्ट पार्ट, आर स्मॉल लेटरल सेटिजियस प्रोसेस बॉर्न ऑन द 9th गैस्ट्रल टर्गाइट इन नंबर ऑफ ग्रुप्स, पाइजोस्टाइल जो 9th लास्ट एब्डोमिनल सेगमेंट है, 9th सेगमेंट्स, उस 9th गैस्ट्रल सेगमेंट में यू विल फाइंड आउट ए स्मॉल लेटरस
दिस सेट इज योर स्ट्राइक प्रोसेस दैट इज द पाइजो स्टाइल. पाइजो मीन्स बॉडी, टेल के लिए आएगा. नेक्स्ट वी विल कम टू द पार्ट्स दैट इन एपोक्राइटा. इन एपोक्राइटा द सेकेंड एबडोमिनल सेगमेंट, एपोक्राइटा के केस में जो सेकेंड एबडोमिनल सेगमेंट है दैट इज हुड और पार्सली कंस्ट्रिक्टेड एंड इज नोन एज पीटियोल और पेडिसिल. आपको जैसे प्लांट के केस में पेटिसोल पेटियोल या पेटिसिल होती है, द सेकेंड एबडोमिनल सेगमेंट पार्सली कंस्ट्रिक्टेड ऐसे कंस्ट्रक्टेड होता है दैट इज नोन एज द पीटियोल और पेडिसिल इन केस ऑफ द एपोक्राइटा मेंबर्स. सेकेंड एबडोमिनल सेगमेंट फर्स्ट तो फ्यूज हो जाएगा. इन सम एपाइडी फैमिली, एपाइडी इज द फैमिली ऑफ हनीबीज, पोलन ब्रश और स्कोपा अकर्स वेंट्रली. एपाइडी के फैमिली में कुछ एक्पाइडी फैमिली के मेंबर्स में पोलन ब्रश एंड स्कोपा कहाँ पाई जाती है, वेंट्रल साइड पे. द ओविपोजिटर, ओविपोजिटर इज ए एगलिंग मशीन, इज एगलिंग मशीन वेरियसली मॉडिफाइड फॉर द पर्पज ऑफ सोनिंग, सोइंग, पियर्सिंग, बोरिंग और स्टिंगिंग. बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, जो ओविपोजिटर होता है फीमेल्स का, इसके पास स्पर्मेटोथीका होती है और स्पर्मेटोथीका में ये क्या करते हैं, दे स्पर्मेटोथीका इज ए रिजर्वायर ऑफ स्पर्म. तो ड्यूरिंग द कॉपुलेशन प्रोसेस दे रिस्टोर दीज स्पर्म, स्पर्म्स को रिस्टोर कर लेते हैं. उसके बाद कभी कभी ये स्पर्म्स देन दे रीच टू द मेच्योर ओव्यूल्स, ओव्यूल्स के पास मेच्योर ओव्यूल्स के पास तो दे फर्टिलाइज और जो मेल इंडिविजुअल होता है दे डाई, वो डाई हो जाता है, उसकी डेथ हो जाती है आफ्टर रिप्रोडक्शन. तो नाउ दिस ओविपोजिटर हैज समटाइम्स दिस ओविपोजिटर एक्ट एज ए स्टिंगिंग ऑर्गन ऑल्सो फॉर द ऑर्गन ऑफ ऑफेंस एंड डिफेंस. ऑर्गन ऑफ डिफेंस एंड के लिए ये भी काम करता है, मतलब जैसे चींटी चटकाती है, अभी बताएंगे हम आपको चींटी चटकाती तो क्या क्या होता है, तो यहाँ पर भी ये स्टिंगिंग ऑर्गन. तो दिस ओविपोजिटर मॉडिफाइड पियर्सिंग के लिए, बोरिंग के लिए, स्टिंगिंग के लिए एंड सॉइंग के लिए. ओविपोजिटर एगलिंग तो काम है ही उसका. देन द ओविपोजिटर इज मेड अप ऑफ बाल्बीवर्स, थ्री पेयर ऑफ बाल्बीवर्स, ये ओविपोजिटर मिलकर बना होता है थ्री पेयर ऑफ बाल्बीवर्स से. द फर्स्ट पेयर अराइजेज फ्रॉम द एट्थ स्टरनाइट, स्टरनाइट इज द वेंट्रल साइड पोर्शन which is attached to the long valvuli. Then these forms saw in Samphita, the lancet and sting in aculeata. Aculeata ke case mein sting apparatus ki tarah behave karega and the ovipositor in parasitic forms. The valvuli of the first enclosed in immovable seat by the fusion of valvuli of the second pair of valvivers arising from the sternite of ninth segment se jo ye second pair valvivers ka aayega ye ek seat like structures mein क्या हो जाएगा, ये ओविपोजिटर क्लोज्ड हो जाएगा. द फर्स्ट वाल्वुली मूव इन एंड आउट ऑफ द सीथ, जो फर्स्ट पेयर वाल्वुली का होगा वो बाहर निकलेगा, अंदर बाहर फ्रीली एंड द टेरिब्रा इज फॉर्म्ड ऑफ दीज टू पेयर्स ऑफ वाल्वुली. और इन दो पेयर ऑफ वाल्वुली से क्या बनता है, एक टेरिब्रा बनता है. द सेकेंड वाल्वुली मे बी सेरेटेड इन ए सॉफ्ट लाइन, सॉफ्ट लाइन के केस में इट इज सेरेटेड लाइक स्ट्रक्चर, बार्ब्ड इन बीच, बीच के केस में बार्ब लाइक स्ट्रक्चर है बीच में. From the posterior end of the second pair of valvivers, valvivers के posterior end second pair valvivers से third pair valvi और निकलते हैं. तो because the three pairs of valvivers are responsible for the formation of ovipositors. आप इतना भी याद रखें तो आपके लिए sufficient है. Then अब आता है stinging forms, जो आपका questions भी मैं देख रहा हूँ. In the stinging form there is a large poison sac, जो stinging gland होती है, स्टिंग ग्लैंड, आप इसको पॉइजन ग्लैंड बोलते हो, दिस इज ओविपोजिटर. ए पॉइजन सैक प्रेजेंट होती है उसमें, दैट कंटेनिंग द सिक्रीशन ऑफ ए पेयर ऑफ फिलीफॉर्म एसिड ग्लैंड. उसमें क्या होती है, एक पेयर फिलीफॉर्म एसिड ग्लैंड होती हैं विच ओपन इन टू आइदर इंडिविजुअली और बाय कॉमन डक्ट. या तो वो दोनों फिलीफॉर्म ग्लैंड जो है लास्ट एब्डोमिनल सेगमेंट होता है उसमें या तो अलग अलग डक्ट से खुलेंगी या एक कॉमन डक्ट से खुलेंगी. The important constituents of the secretion of protein, क्या क्या होते हैं इसमें, प्रोटीन होंगे, certain enzymes and they later release histamine. इसीलिए जब भी मधुमक्खी काटती है तो एक केमिकल छोड़ती है, वो जैसे हिस्टामिन. हिस्टामिन का काम होता है वैसोडाइलेशन. वैसोडाइलेशन का मतलब होता है ब्लड वेजल्स का डायलेट हो जाना, तो वहाँ पर क्या आ जाएगी, स्वेलिंग आ जाएगी, एकदम स्वेलिंग आ जाएगी. When it acts on the tissues, the victim thus produce many symptoms and formic acid is also present a chief constituents. ठीक है, इन केस ऑफ फॉर्मिका एंड इट्स अलाइज, जो चींटियों के केस में होती है
उनके केस में फॉर्मिक एसिड होती है, फॉर्मिक एसिड होती है तो इसीलिए जब चींटी काटती है तो चींटी काटते ही फिर स्वेलिंग आ जाती है। और ऐसे ही एक एग्जाम्पल है वर्कर ऑफ द फायर आंट्स, फायर आंट्स के केस में दैट इज ए सोलोनोप्सिस सेविवीसीना, ये इट प्रोड्यूस ए पैप्रिडाइन एल्कोलॉइड, एल्कोलॉइड इज ए सेकेंडरी मेटाबोलाइट दैट इज नोन एज सोलोनोप्सिन ए। फायर आंट्स के केस में ये सोलोनोप्सिन ए जनरेट करती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कहीं के लिए। द मेल जेनिटेलिया लाई अबव द नाइन्थ एब्डोमिनल, जो मेल जेनिटेलिया ऑर्गन्स होते हैं दे लाइज अबव द नाइन्थ एब्डोमिनल स्टेनाइड विच इज कंसील्ड। जेनेटेलिया के केस में दे मेड अप ऑफ द बेसल रिंग, ए पेयर ऑफ टू सेगमेंटेड फॉर्सेप्स हैविंग ए पैलेट नोन एज वॉल्सेला, इंपॉर्टेंट पॉइंट वॉल्सेला अटैच टू द इनर इजेज एंड टू सेंट्रल पेनिस वाल्व्स विच फॉर्म द इंटर इंट्रोमिटेंट ऑर्गन्स। दो ये सेंट्रल पेनिस वाल्व्स होते हैं दे फॉर्म से इंट्रोमिटेंट ऑर्गन्स एंड दिस इज ए स्ट्रक्चर ऑफ दिस हनी बी। आप देखिए यहाँ पर मेम्ब्रेनियस विंग्स एंड एक इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर ये है आपका वर्कर क्वींस एंड ड्रोन। ड्रोन वर्कर क्वीन सबसे बड़ी होती है और वर्कर्स, इनमें यू सोशलिटी पाई जाती है। यू सोशलिटी क्या है? यू सोशलिटी का मीन्स ये जो जो ये सिस्टर बीज होती हैं सुपर सिस्टर्स, दे सेक्रीफाइस दियर रिप्रोडक्टिव बिहेवियर, रिप्रोडक्टिव बिहेवियर को सेक्रीफाइस कर देते हैं। Only reproductive behavior is present in queens. So this is called eusociality. And drones are haploid in nature and both are diploid in nature. And the ये form पे है and this here is a division of labor in the social organization आपके उसमें है। तो social organization जब बात करेंगे तो social organization के समय हम दो members पर ज़्यादा विशेष focus करेंगे। One is the isoptera and another one is the your members of the hymenopteran members. So now I will take your questions. So this is the largest order. Okay, I will take your questions. You can write your questions also here. Now, पहला क्वेश्चन है दीक्षा भट्ट का। सर आंट फॉर्मिक एसिड कंटेन करती हैं बॉडी में, सर बीज कौन सा एसिड कंटेन करती हैं? बीज के केस में प्रोटीन्स और कुछ एंजाइम्स होते हैं और हिस्टामिन का सिक्रेशन करती है जो उनकी पॉइजन ग्लैंड्स में पाया जाता है। और हिस्टामिन के कारण क्या होगा कि जो वैसोडाइलेशन हो जाएगा, ब्लड वेजल्स डायलेट हो जाएंगी और डायलेट होने के कारण क्या आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है वहाँ पर, क्योंकि सम प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन्स आर ऑल्सो सिक्रेट्स। और टीटी के केस में, फॉर्मिका के केस में जो है आपकी फॉर्मिक एसिड है। दीक्षा भट्ट के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, टेंथराइडी के मेंबर्स कौन कौन से इंसेक्ट आते हैं? टेंथ्राइडी के केस में क्लोडियस इत्यादि के मेंबर्स हैं, जैसे टेंथ्राइडी के केस में सॉ फ्लाइज, जितनी भी सॉ फ्लाइज होती हैं ये जो सॉ फ्लाइज हैं, सॉ फ्लाइज आपकी इसी के केस पर आती हैं, ठीक है। टेंथ्रीडो जो है सॉ फ्लाइज इसके केस में आती हैं। ये प्रिया भट्ट का क्वेश्चन हो गया। और इसके बाद सॉलिटरी वॉस्प का मतलब होता है, सॉलिटरी वॉस्प का मतलब है सिंगल वॉस्प है, डिगिंग करने का काम करता है वॉस्प। एक वर्ड आया है इसने प्रोपोडियम, प्रोपोडर्म लिखा है, प्रोपोडियम है, प्रोपोडियम वर्ड जो है दिव्यापंत, ये क्या होता है कि जो फर्स्ट सेगमेंट होता है एब्डोमेन का, ये पहला सेगमेंट मेटाथोरिक्स के साथ फ्यूज्ड हो जाता है इनमें, तो उसी को प्रोपोडियम वर्ड बोलते हैं। फॉर्मिक एसिड एसिड मेथेनोइक एसिड, दिस इज राइट और रॉन्ग? मेथेनोइक एसिड के बारे में मैंने पढ़ा नहीं है इसीलिए मैं कह नहीं सकता उसके बारे में। हाँ, फॉर्मिक एसिड इज प्रेजेंट, फॉर्मिक एसिड तो प्रेजेंट होती है। मेथनॉइक एसिड के बारे में आई हैव नॉट रीड इसलिए मैं एग्जैक्ट इस पर कह नहीं सकता। फॉर्मिक एसिड इज ओके। इसके अलावा कोई क्वेश्चन किसी का? इसके अलावा एनी क्वेश्चंस? किसी के कोई और क्वेश्चंस हैं तो यू कैन आस्क टू मी। एनी क्वेश्चंस? तो आप आपको अच्छी तरह से पढ़ना है इसको और इसे फिर जो है नहीं, मेथेनोइक एसिड, मेथेनोइक एसिड मे बी हो सकता है इट इज नेम ऑफ द फॉर्मिक एसिड, मे बी इट इज नेम ऑफ फॉर्मिक एसिड।